आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक है टॉप 10 थिंग्स यू नीड कंसिडर बिफोर बिल्डिंग अ पीसी। जो कि मैं इस वीडियो में टॉप 10 इंपॉर्टेंट थिंग्स बताऊंगा जो कि नॉर्मली पीसी बिल्डर प्रॉब्लम कर देते हैं, अपने कंप्यूटर के अंदर बिल्ड करते तो ये सारे प्रॉब्लम कर देते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा बड़ी मानी जाती है। इसका कोई सोल्यूशन नहीं मिलता कई प्रॉब्लम का, जो कि इस वीडियो में मैं कवर करूँगा। वीडियो को बिना स्किप करे पूरा देखें, उसमें सारे डाउट क्लियर हो गया मदरबोर्ड, पीएसयू के, जीपीयू के। इस वीडियो में हमारा फर्स्ट इशू है मदरबोर्ड इशू, जो कि कई मदरबोर्ड महंगे ले लेते हैं कई लोग इसके बावजूद की महंगी पावर सप्लाई। जो कि महंगा मदरबोर्ड ले लिया तो उसमें ये प्रॉब्लम आती है कि ड्यूल ईपीएस चाहिए 8 पिन प्लस 4x, जो कि पीएसयू इतना सस्ता होता है, कम वोट वाला होता है कि उसके अंदर ड्यूल ईपीएस नहीं होता है। सिंगल ईपीएस से अपना कंप्यूटर चलाना पड़ता, पर इससे कंप्यूटर में प्रॉब्लम आ सकती है कि सीपीयू खराब हो जाए। अगर ज़्यादा ही पावरफुल सीपीयू होता है और कमज़ोर है तब भी वो ख़राब हो सकता है, मदरबोर्ड भी खराब हो सकते हैं। तो ध्यान रखें, ड्यूल ईपीएस का मदरबोर्ड लिया है तो ड्यूल ईपीएस का ही पीएसयू ले, ना कि आप सिंगल ईपीएस का पीएसयू ले। अपने बजट को कम करने के लिए मदरबोर्ड चल जाते थे। ये ध्यान रखें कि ड्यूल ईपीएस वाला पीएसयू ही लो। अगर मदरबोर्ड के अंदर ड्यूल ईपीएस चाहिए तो 4 पिन वाला मदरबोर्ड है, 8 पिन प्लस 4 पिन, तब भी ड्यूल ईपीएस ही लो। 4 पिन ऐसे बच जाएगी तो उसको साइड में निकलना है। ये पहले इशू ख़त्म होता है। हमारा सेकंड इशू है बायोस अपडेट का, बायोस प्रॉब्लम। कई सारे मदरबोर्ड ऐसा आपने खरीदे हैं जिसमें कि बायोस अपडेट नहीं है, तो बायोस अपडेट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। अगर आपके मदरबोर्ड के अंदर यूएसबी बायोस फ्लैशबैक फीचर नहीं है तो इसके लिए आपको मैन्युअली बायोस अपडेट करना पड़ेगा ताकि न्यू जेन का सीपीयू सपोर्ट करे। इसके लिए ये ध्यान रखें कि मदरबोर्ड खरीदते वक्त कि उसमें बायोस अपडेट हो, या फिर शॉपकीपर से ले रहे तो वो अपडेट करके दे। अगर आप बायोस अपडेट करना चाहते तो आपको प्रॉपर सपोर्टेड सीपीयू लगाना होगा। इसके बावजूद कि न्यू जेन का सीपीयू आपने प्रॉपरली सीपीयू लगाना होगा पुराने जेन का, उसके बाद न्यू जेन का सीपीयू से लगा। तो शॉपकीपर से ही ये काम कर लगा, शॉप से मदरबोर्ड लेते तो, वरना ये आप काम नहीं कर सकते। अगर यूएसबी फ्लैश बायोस का फीचर है तो उसमें आपको सीपीयू, रैम, वीजीए कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ 24 पिन कनेक्ट टीएक्स लगाना है और बटन को दबाना है थोड़ी देर के लिए। उसके बाद वो अपने आप अपडेट हो जाएगा। हमारा थर्ड पॉइंट है जो कि पीएसयू सिलेक्शन। पीएसयू के अंदर 5 तरह के प्रोटेक्शन होने चाहिए: अंडर वोल्टेज, ओवर वोल्टेज, शॉर्ट सर्किट, ओवर पावर प्रोटेक्शन, ओवर टेम्परेचर प्रोटेक्शन। इतने 5 तरह के तो प्रोटेक्शन होने ही चाहिए मिनिमम। ऐसे ही पावर सप्लाई खरीदे पीएसयू जो भी सिलेक्ट कर रहे हो वो अच्छी क्वालिटी की हो, अच्छी ब्रांड की हो, ये ध्यान रखें। अच्छी क्वालिटी की पीएसयू ले, इसके बावजूद की सस्ती पीएसयू ले। अगर आपका बजट कम है तब भी पावर सप्लाई अच्छी ले, अगर कंपनी सस्ता है तब भी पावर सप्लाई तो अच्छी होनी चाहिए, वो प्रोटेक्ट करे सबको। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है जो कि टूल किट। टूल किट जो कि 2 तरह के स्क्रू ड्राइवर ही नॉर्मली ज़रूरत पड़ती है, फिलिप 2 और फिलिप 0। M.2 SSD के लिए फिलिप 2 एवरीथिंग सारे काम कर सकते हैं हमारे कंप्यूटर के अंदर। और मैग्नेटिक स्क्रू ड्राइवर ही ले ताकि आपके स्क्रू कहीं खो न जाए केस के अंदर, या फिर नीचे कहीं गिर न जाए। कई लोगों को लगता है कि मैग्नेटिक स्क्रू ड्राइवर है जो कि हमारी हार्ड डिस्क का, हमारे कंपोनेंट का डैमेज कर सकते हैं, पर वो इतना ज़्यादा पावरफुल मैग्नेट नहीं होता कि हमारे कंपोनेंट का डैमेज कर पाए। फिर भी आप कंप्यूटर मैग्नेटिक स्क्रू ड्राइवर ले जो कि उस पर लिखा हुआ होता है, जो कि कंप्यूटर पर काम करेगा, डैमेज नहीं करेगा। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है जो कि कैबिनेट परचेस, केस परचेस। जो कि इसमें मेन पॉइंट आता है जो कि ग्राफिक ज़्यादा बड़ा ले लिया है जो कि केस के अंदर नहीं आएगा। तो कैबिनेट के अंदर यह ध्यान दें कि वीजे कितनी साइज का है, जीपीयू कितनी साइज का है। 240 mm, 260 mm, 280 mm, 340 mm ऐसा आता है। और दूसरी बात कि आप अपना कैबिनेट खरीद रहे हो तो वो ATX के लिए आता है, E-ATX के लिए आता है, तो उसमें स्टैंड ऑफ लगाना होता है ताकि वो प्रॉपरली हमारा मदरबोर्ड को कूल करे, कंप्यूटर को कूल करे। इसका ध्यान रखें। जो कि आप अपने कैबिनेट में माइक्रो ATX मदरबोर्ड लगाते तो एक स्टैंड ऑफ लगाना होता है। कई पुराना केस लिया जो कि बहुत ज़्यादा सस्ता केस लिया तो उसमें सारे स्टैंड ऑफ लगाना होता है ताकि उसमें बीच में स्पेस बचे और वो प्रॉपरली मदरबोर्ड कूल हो। कई मदरबोर्ड ATX है तो उसमें सिंगल स्टैंड ऑफ लगाना होता है ताकि प्रॉपरली कूल हो हमारे कंपनी। कई केस में आप 360 mm नहीं लगा सकते लिक्विड कूलर, ऐसी भी बात ध्यान दे लगाना चाहते। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है CPU बॉटल नेक। जो कि आपने कंप्यूटर CPU लिया तो आपका बॉटल नेक तरह का गेम है जो कि कंप्यूटर है, जो कि जैसे कि 12400 है जो कि 4090 पे लगा या तो
GTX 4090 इतना पावरफुल ग्राफिकल है कि वो 180p पे बहुत ही ज़्यादा बॉटलनेक करने वाला है, जो कि बॉटलनेक कहते हैं, जो कि 180p पर बहुत ज़्यादा बॉटलनेक होगा। इसके बावजूद कि हायर रिजोल्यूशन पे बॉटलनेक, जबकि आप पावरफुल CPU ले, इवन पावरफुल CPU पे भी ये बॉटलनेक देखने को मिलता है 180p पे। तब बॉटलनेक ना करे तो ऐसा करे कि CPU जितना हो सके उतना पावरफुल है, पर मार्केट में इतना भी अच्छे पावरफुल CPU नहीं जो कि RTX 4090 की कैपेबिलिटी को यूज़ कर पाए 180p पर हर जगह ये बॉटलनेक देखने को मिलता है। इवन 3200G है, उस पर 2080 Ti लगा है, 3090 लगा, तब भी वो बॉटलनेक करके ऐसे हर तरह के CPU में बॉटलनेक कुछ ना कुछ होता है। अगर आपका CPU 100% यूसेज डाटा है तो आपके लिए ये सॉल्यूशन है। अगर आपके पास 4K टीवी या 4K मॉनिटर है तो 4K पे गेमिंग करें, जो कि हाई रिजोल्यूशन पे CPU की डिमांड कम हो जाती है, जो कि 4K रिजोल्यूशन पे आपके CPU पे ज़्यादा लोड नहीं पड़ेगा। और आपका GPU 100% लोड आ रहा है तो आप अपनी सेटिंग कम कर ले गेमिंग के अंदर, जो कि इसका कोई सॉल्यूशन नहीं। GPU 100% यूसेज डाटा इसके बावजूद के अपग्रेड पर CPU 100% है बॉटलनेक, तो आप ये ले सकते 4K मॉनिटर 4K टीवी, जो कि बॉटलनेक बहुत ही ज़्यादा कम हो जाते मोस्ट ऑफ द टाइम। अगर 4K रेजोल्यूशन पे या फिर हायर रेजोल्यूशन पे गेमिंग करते हैं तो CPU की डिमांड कम हो जाती है। लो एंड CPU के साथ भी 4K गेमिंग की जा सकती है अगर पावरफुल ग्राफिक कार्ड अपने सिस्टम में लगाया हुआ है। ये बॉटलनेक का सॉल्यूशन है। CPU 100% है, तब CPU 100% है तो इसका सॉल्यूशन ये है कि इसके बावजूद कि आप अपनी सेटिंग कम कर ले गेम में, एप्लीकेशन में। हमारी नेक्स्ट थिंग है IO-Shield, जो कि आप अपना कंप्यूटर है जो कि कैबिनेट के अंदर बने रहे, केस के अंदर बने रहे, तो आपको IO-Shield तो लगा नहीं चाहिए। अगर आपके मदरबोर्ड में IO-Shield सॉलिड वाली लगी हुई नहीं है मोटी सी, जो कि तो आपको IO-Shield अपने कैबिनेट में सबसे पहले डाल देनी है, वरना आप इसे इंस्टॉल नहीं कर सकते। अगर पूरा मदरबोर्ड इंस्टॉल कर दिया, CPU कूलर, ग्राफिक कार्ड, ये सारी चीज़ें आपको अपने कंप्यूटर में से निकलनी पड़ेगी अगर IO-Shield नहीं लगे। तो इसके दिक्कत की बात करूँ, क्या दिक्कत आएगी नहीं लगेगी तो आपके कंप्यूटर के अंदर 10 घंटे कट जाएगी, धूल मिट्टी अंदर चली जाएगी, और साथ ही साथ छोटे एनिमल जैसे कि छिपकली है, चूहा है, जो कि आसानी से चले जा सकते। चूहा तो नहीं जा सकता है रेड केस में ही, पर छिपकली तो आसानी से चली जाती है, वो कंपोनेंट खराब कर सकते हैं ऐसे एनिमल। कई लोग बिना कैबिनेट के पीसी इस्तेमाल करते थे, उनको ये सारी दिक्कत आती है, पर आप अपने हिसाब से ये कर सकते, मैंने बता दिया। हमारे पीसी बिल्ड के अंदर सबसे बड़ा काम है जो कि CPU इंस्टॉलेशन, जो कि इतना आसान भी नहीं और डिफिकल्ट भी नहीं। कई लोग इसमें दिक्कत कर देते हैं, जो कि CPU इंस्टॉलेशन है, इसमें नॉच को मिला नहीं, जो कि मदरबोर्ड के सॉकेट के साथ। ये CPU है जो कि हमें प्रेस नहीं करना, सिर्फ रखना होता है अपने मदरबोर्ड के अंदर, और दूसरा जो लॉक होता है उसका लगाना होता है। कई लोगों को ये डिफिकल्ट लगता है, कई लोगों को आसान लगता है, कई लोग इसे प्रेस करते हैं जैसे कि SD कार्ड इंस्टॉल करते वैसे प्रेस करते, पर इस तरह CPU की पिन या फिर मदरबोर्ड की पिन डैमेज हो गए तो इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। पिन सीधी कर सकते, पर टूट गई तो ये रिपेयर करना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम हो जाएगा। तो ध्यान रखें CPU इंस्टॉलेशन करते वक्त। और दूसरी एडवाइस मेरी है कि आपके कंप्यूटर के अंदर जितने भी वारंटी कार्ड है सारे के सारे स्टोर करें, जो कि आपका कंप्यूटर बहुत ही ज़्यादा रेड केस में ख़राब हो सकता है, पर जब ख़राब हो गया कंप्यूटर तब वारंटी कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी रिपेयरिंग के वक्त। हमारी लास्ट एंड सबसे इम्पोर्टेंट थिंग है SSD इम्पोर्टेंस, जो कि SSD है जो कि अपने कंप्यूटर की स्पीड को बढ़ाता है। अगर आपका हार्डवेयर कितना भी पावरफुल क्यों ना हो, पर उसमें NVMe SSD नहीं है तो उसका कोई मतलब नहीं है, वो अपनी पूरी स्पीड पे नहीं चल पाएगा। इसके लिए आपको NVMe SSD चाहिए, जिसके अंदर आपका विंडोज लोड होगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा जल्दी बूट हो जाएगा NVMe SSD से। NVMe M.2 SSD, जो कि M.2 SATA भी आती है, और M.2 NVMe SSD भी आती है, जो कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। ये जो फीचर आपको अपने मदरबोर्ड के स्पेक के अंदर जानना है कि इसमें M.2 NVMe है या फिर SATA वाली। कई में दोनों होता है, कई में NVMe ही फीचर होता है, महंगे मदरबोर्ड में सस्ता में दोनों फीचर आता है, और कई में M.2 SATA ही आता है। और साथ ही साथ ये भी ध्यान दें कि M.2 SSD वाला मदरबोर्ड खरीद रहे तो वो NVMe बूट ड्राइव का सपोर्ट करता है या नहीं। अगर उस ऐसा बूट ड्राइव सपोर्ट नहीं करता मदरबोर्ड को तो इसका कोई फ़ायदा नहीं। आपका विंडोज है जो कि NVMe M.2 SSD पर चल नहीं पाएगा। ये मदरबोर्ड के अंदर स्पेक के अंदर चेक करें, नॉर्मली उस
सी के अंदर लिखा हुआ होता है, पर कई बार ओवरव्यू के अंदर ही सिर्फ लिखा हुआ होता है, स्पेक के अंदर लिखा हुआ नहीं होता। M.2 SSD चाहिए अगर आपका कंप्यूटर वीक है, तब भी ये बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं, जल्दी से विंडोज़ लोड हो जाता है। पर इसकी कैपेसिटी हो सके उतनी ज़्यादा रखे, 512 GB की रखे या फिर 256 GB की है तो वो जल्दी भर जाएगी। पर उसके साथ साथ हार्ड डिस्क भी रखे, और हार्ड डिस्क नहीं रखना चाहते तो मिनिमम 512 GB की SD रखे, और 15 to 20% फ्री रहना चाहिए स्टोरेज, ताकि उसको अपनी पूरी स्पीड मिले। ये M.2 एनवी में SSD थोड़ी सी महंगी आती है। इस तरह ये टॉप 10 थिंग्स लास्ट थिंग हमारी ख़त्म होती है पीसी बिल्डिंग रिलेटेड। इस तरह ये वीडियो ख़त्म होती है हमारी।